अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। तो आज की वीडियो में मैं फिर से 3055 एम्पलीफायर लाया हूँ और चलिए यहाँ पर हम पहले चालू करके दिखाते हैं आप लोगों को। तो देखिए यहाँ पर बटन हमने ऑन करके रखा था, चालू नहीं हो रहा है। देखिए फिर से ऑन कर रहे हैं लेकिन ऑन नहीं हो रहा है। तो अब यहाँ पर हमें खोलने की ज़रूरत है, खोलेंगे तभी पता चलेगा कि इसमें प्रॉब्लम क्या है, ये ऑन हो रहा है क्यों नहीं। तो चलिए यहाँ पर देखिए हमने खोल लिया है, लेकिन यहाँ पर सबसे पहले ट्रांसफार्मर को देखते हैं छू कर, ये गर्म हो रहा है क्या। तो देखिए यहाँ कितना ज़बरदस्त गर्म है, मेरा हाथ जल गया। बताइए, हमको पता ही नहीं था कि ये गर्म हो रहा है, लेकिन जैसे ही छुए इतना ज़ोर से जला कि मत पूछिए। तो चलिए यहाँ पर ट्रांसफार्मर हीट हो रहा है, तो इस हीट होने का वजह हम यहाँ पर तलाशेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर हम 3055 ट्रांजिस्टर का सभी वायर को खोल लेंगे। उसके बाद एक एक करके यानी स्टेप बाय स्टेप हर ट्रांजिस्टर को चेक करेंगे कि कौन सा इसमें ख़राब है या तो कहीं और दूसरी जगह से प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले यहाँ हम ट्रांजिस्टर को चेक करेंगे। चेक कर लेने के बाद पता चल जाएगा कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो देखिए यहाँ पर आप लोगों को मीटर की तरफ फॉलो करना है ताकि कोई भी ट्रांजिस्टर मिस ना हो जाए। तो देखिए यहाँ पर लगभग सभी ट्रांजिस्टर ठीक नज़र आ रहा है, लेकिन ये ट्रांजिस्टर ख़राब मुझे लग रहा है और शायद ख़राब है ही। तो और सभी को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए सभी ट्रांजिस्टर को हम चेक कर रहे हैं। एक में सिर्फ अभी तक हर तरफ से कंटिन्यूटी बता रहा था और बाकी सब तो ठीक ही नज़र आ रहा है। तो देखिए यहाँ पर लास्ट तक चेक करते हैं। तो देखिए लास्ट तक सभी ट्रांजिस्टर सही है और बाकी ये वाला जो है अभी हम चेक कर रहे हैं, ये ख़राब मुझे लगा और मैं इसे खोलकर चेंज करने वाला हूँ। और देखिए यहाँ सबसे पहली बात, ये ट्रांजिस्टर ख़राब तो है ही और बाकी ग्राहक ने एक बात और बताया साथ ही साथ में कि पहले बज रहा था लेकिन आवाज़ फटी फटी आ रही थी। तो इसमें ये प्रॉब्लम भी है, तो इनको भी सॉल्व करना है और ट्रांसफार्मर जो हीट हो रहा था और उसे भी सॉल्व करना है। तो यहाँ सबसे पहले इस ट्रांजिस्टर को चेंज कर लेते हैं, उसके बाद चेक करेंगे। तो देखिए यहाँ पर आप लोगों ने इसे पहचान ही लिया होगा कि कितना नंबर का होगा। तो यहाँ आप लोगों को हम दिखा भी रहे हैं 3055 है। तो इस दौर में सभी लोग जानते हैं कि इसमें 3055 ही अक्सर व बेशतर लगा हुआ होता है, तो इसमें देखने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। तो चलिए यहाँ पर हम फटाफट इसको कस लेते हैं। कस लेने के बाद सभी वायर को जोड़ लेंगे फिर से, उसके बाद सप्लाई देंगे। तो ज़्यादातर देखने को आया है कि ट्रांजिस्टर ख़राब होने की वजह से ट्रांसफार्मर हीट भी होता है और बजने में भी दिक्कत है और सप्लाई भी बंद हो जाता है। लेकिन कहीं और से भी प्रॉब्लम ये हो सकता है, ऐसा नहीं है कि ट्रांजिस्टर से ही सिर्फ होगा। तो चलिए यहाँ फटाफट हम इस वायर को जोड़ लेते हैं, क्योंकि चेक करने के लिए सभी वायर को खोलना ज़रूर है, क्योंकि वैसे पता नहीं चलेगा। जो ख़राब है उसमें भी बताएगा, जो ख़राब नहीं है उसमें भी बताएगा, इसीलिए वायर को खोलना पड़ता है। तो चलिए यहाँ पर हम सभी वायर को जोड़ने का प्रयास कर रहे हैं। तो लगभग मेरा वायर जुड़ चुका है। तो यहाँ पर अब हम आप लोगों को सप्लाई डालकर दिखाते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने एक साइड का चारों ट्रांजिस्टर को चेंज कर लिया है, इसलिए कि इसमें आवाज़ का भी प्रॉब्लम था, फटी फटी आ रही थी और बाकी हीटिंग का भी प्रॉब्लम था। तो चारों ट्रांजिस्टर को बदल लिया है। तो आप लोग आवाज़ सुन ही लिए होंगे और मैं अच्छी तरह से आप लोगों को आवाज़ भी सुनाऊंगा सेट कर लेने के बाद। तो चलिए यहाँ पर फटाफट हम सेट कर लेते हैं, क्योंकि ट्रांसफार्मर हीटिंग का प्रॉब्लम
ये कम ही वक्त में आप लोगों के सामने इसे सॉल्व करके दिखाया है। और आप लोगों को अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो आप लोग शेयर करें, लाइक करें, और हो सके तो आप लोग नए जुड़े हैं जितने भी, सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। तो चलिए यहाँ पर देखिए, हमने सेट कर लेने के बाद फिर से ऑन किया है तो यहाँ पर आप लोगों को आवाज़ सुनाई दे रही होगी, क्योंकि उस ट्रांजिस्टर के शॉर्ट होने की वजह से ट्रांसफार्मर भी हीट हो रहा था और ऑन भी नहीं हो रहा था और आवाज़ भी फटी फटी आ रही थी। लेकिन एक ही ट्रांजिस्टर के बदलने की वजह से मेरा सारा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों के पास भी अगर इस तरह का प्रॉब्लम हो तो आप लोग इस वीडियो के सहारे बिल्कुल एक ट्रांजिस्टर या और भी आप अपनी तरफ से हिसाब से चेक कर सकते हैं कि कौन कौन सा ख़राब है, आराम से सॉल्व कर पाएंगे। तो चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही, कल मुलाकात होगी। थैंक यू, शुक्रिया, खुदा हाफिज़।